हाय गाइस, मैं हूं महमूद अहमद मंसूरी और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पायनियर इंग्लिश क्लासेस। डियर स्टूडेंट्स, आज हम स्टडी करेंगे क्लास 10 जनरल इंग्लिश के लेसन 5 द स्नीज यानी छींक। इसके क्वेश्चन आंसर की स्टडी करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने इस लेसन की हिंदी समरी एक्सप्लेन की है। आप प्लीज चाहें तो उस वीडियो को पहले देख लें, उसके बाद क्वेश्चन आंसर को समझें ताकि आपको आसानी हो। और साथ ही अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही सब्सक्रिप्शन बटन के साइड में जो बेल आइकन का निशान है उसे भी दबा दें ताकि आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आप इसका लाभ उठा सकें। देखते हैं क्वेश्चन आंसर। आपका पहला क्वेश्चन है, हु वाज सर्वाई काफ। सर्विया काफ या सर्विया काफ भी पढ़ सकते हैं, सर्विया काव या सर्विया काफ। हु वाज सर्विया काफ। सर्विया काफ कौन था? सर्विया काफ कौन था? ही वॉज ए माइनर ऑफिसर। ही वॉज ए माइनर ऑफिसर। माइनर यानी छोटा सा है, मामूली सा। ही वॉज ए माइनर ऑफिसर, वो एक छोटा सा अधिकारी था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका सेकंड क्वेश्चन है, व्हाट वाज सर्वियाकॉफ डूइंग इन द ओपेरा हाउस। व्हाट वाज सर्वियाकॉफ डूइंग यानी कर रहा था, इन द ओपेरा हाउस नाट्यशाला में। और सर्वियाकॉफ नाट्यशाला में या संगीतमय नाट्यशाला में क्या कर रहा था? ओपेरा का मतलब एक संगीतमय नाटक होता है और ओपेरा हाउस मतलब वो थिएटर, वो जगह जहां पर उस संगीतमय नाटक का मंचन किया जाता है, वो ओपेरा हाउस कहलाता है। तो सर्वियाकॉफ उस ओपेरा हाउस में क्या कर रहा था? ही वॉज वॉचिंग ए फेमस ओपेरा इन द ओपेरा हाउस। ही वॉज वॉचिंग, वो देख रहा था, ए फेमस ओपेरा, एक बहुत ही प्रसिद्ध संगीतमय नाटक, इन द ओपेरा हाउस में या नाट्यशाला में। तो वो नाट्यशाला में, ओपेरा हाउस में एक बहुत ही प्रसिद्ध ओपेरा को, संगीतमय नाटक को देख रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका थर्ड क्वेश्चन है, व्हाट वाज सर्वियाकॉफ्स वाइफ एडवाइज हिम। व्हाट डिड सर्वियाकॉफ्स वाइफ एडवाइज यानी सलाह देना, हिम यानी उसे। सर्वियाकॉफ की पत्नी ने उसे क्या सलाह दी? देखिए क्या सलाह दी। हिज वाइफ एडवाइज्ड हिम टू गो टू द जनरल एंड एपोलोजाइज। जनरल यानी प्रमुख या सेनापति, एपोलोजाइज यानी क्षमा मांगना, माफी मांगना। हिज वाइफ एडवाइज्ड, एडवाइज का हो गया एडवाइज्ड, डिड से क्वेश्चन है इसलिए सेकंड फॉर्म हो गया। हिज वाइफ एडवाइज्ड हिम, उसकी पत्नी ने उसको सलाह दी, टू गो कि वो जाए, टू द जनरल, उस जनरल के पास, उस प्रमुख सेनापति के पास जाए, एंड एपोलोजाइज और उससे माफी मांगे। उसकी पत्नी ने यह सलाह दी कि वो उस जनरल के पास जाए और उससे माफी मांगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका फोर्थ क्वेश्चन है, वाई डिड। आपका फोर्थ क्वेश्चन है, वाई डिड सर्वाइकॉफ फील असेम्ड। वाई डिड सर्वाइकॉफ, फील यानी महसूस करना, असेम्ड यानी शर्मिंदगी या शर्मिंदा। सर्वाइकॉफ ने शर्मिंदगी क्यों महसूस की? क्यों शर्मिंदा हुआ वो? तो ही फेल्ट असेम्ड बिकॉज ही हैड स्नीज्ड ऑन एन ओल्ड मैन्स हेड। ही फेल्ट असेम्ड, उसने शर्मिंदगी महसूस की। फील का सेकंड फॉर्म हो गया, फेल्ट डिड से क्वेश्चन है इसलिए सेकंड फॉर्म हो जाएगा। ही फेल्ट असेम्ड, उसने शर्मिंदगी महसूस की, बिकॉज क्योंकि ही हैड स्नीज्ड, उसने छींक दिया था, ऑन एन ओल्ड मैन्स हेड, एक बूढ़े व्यक्ति के सर पे, क्योंकि उसने एक बूढ़े व्यक्ति के सर पे छींक दिया था इसलिए उसे शर्मिंदगी महसूस हुई। अब चाहें तो ऐड कर सकते हैं आगे, सिटिंग बिफोर हिम। सिटिंग यानी बैठा हुआ था, बिफोर हिम उसके सामने, बिफोर यानी समक्ष या सामने, जो बूढ़ा व्यक्ति उसके सामने बैठा हुआ था उस पर उसने छींक दिया था इसलिए उसको शर्मिंदगी महसूस हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका अगला क्वेश्चन,
वाई डिड सर्वियाकॉफ डाई? वाई डिड सर्वियाकॉफ डाई? सर्वियाकॉफ क्यों मर गया था? सर्वियाकॉफ क्यों मर गया था? देखिए, चूंकि ये लॉन्ग आंसर है 3 to 4 सेंटेंस में, हम देखते हैं क्या है। ही एपोलोजाइज्ड द जनरल अगेन एंड अगेन। अगेन एंड अगेन का मतलब बार बार, एपोलोजाइज यानी क्षमा मांगना। ही एपोलोजाइज्ड द जनरल अगेन एंड अगेन, उसने बार बार जनरल से माफी मांगी। बट द जनरल टुक इट नॉनसेंस। टुक इट यानी माना या लिया, नॉनसेंस यानी बकवास या व्यर्थ, एंड गॉट एंग्री और बहुत क्रोधित हुआ। लेकिन जनरल ने इसे बकवास समझा या बकवास माना और उसने वह बहुत ज्यादा क्रोधित हो गया। दिस ब्रोक हिज हार्ट। ब्रेक का सेकंड फॉर्म है ब्रोक हिज हार्ट, और इसने उसका हृदय तोड़ दिया, उसका दिल तोड़ दिया। एंड ही डाइड, और वो मर गया। इस तरह से पूरा हुआ कि उसने जनरल से बार बार माफी मांगी, लेकिन जनरल जो है इसको ये समझता है कि बकवास कर रहा है और वो बहुत क्रोधित हो जाता है उसके ऊपर, और इसी बात ने उसका हृदय तोड़ दिया, उसका दिल टूट गया और वो व्यक्ति मर गया। कौन? सर्वाइकॉफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, राइट सम ट्रेट्स ऑफ सर्वियाकॉफ्स कैरेक्टर इन योर वर्ड्स। ट्रेट्स यानी गुण, कैरेक्टर यानी चरित्र। राइट सम ट्रेट्स, राइट यानी लिखिए, सम ट्रेट्स यानी कुछ गुण, ऑफ सर्वाइकॉफ्स कैरेक्टर, सर्वाइकॉफ के चरित्र के, इन योर वर्ड्स अपने शब्दों में। पूरा क्वेश्चन हो गया, अपने शब्दों में सर्वाइकॉफ के चरित्र के कुछ गुण लिखिए। देखिए क्या गुण थे उसके अंदर। तो दे वर फॉलोइंग, वे निम्नलिखित थे। सर्वाइकॉफ के जो चरित्र के गुण थे, हम 5 में से 3 लिख देंगे तो भी चलेगा। पहला, ही वॉज वेरी सिंपल मैन। वो एक बहुत ही साधारण सा सीधा साधा इंसान था, सिंपल मैन था। ही वॉज शाई, शाई यानी शर्मिला, वह शर्मिला भी था। दूसरा, ही वॉज वेरी इमोशनल, इमोशनल यानी भावुक, वो बहुत ज्यादा भावुक था। ही वॉज वेरी जेंटल एंड गुड, जेंटल यानी सभ्य और गुड यानी भला, वो बहुत ही सभ्य और भला व्यक्ति था। नेक्स्ट 5 है आपका, ही डिड नॉट वांट एनीवन टू डिस्टर्ब। डिस्टर्ब यानी परेशान करना, बाधित करना। ही डिड नॉट वांट, वो नहीं चाहता था, एनीवन यानी किसी को भी, टू डिस्टर्ब यानी परेशान करना, और वो किसी को भी परेशान नहीं करना चाहता था। इस तरह से उसके चरित्र के गुण निम्नलिखित थे। नंबर 1, वह बहुत ही साधारण इंसान था। दूसरा, वह बहुत शर्मिला था। तीसरा, वह बहुत ही भावुक था। चौथा, वह बहुत ही सभ्य और भला आदमी था। और 5वां, वह किसी को भी परेशान नहीं करना चाहता था। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी इस बारे में बताएं। पढ़ते रहें, मस्त रहें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, जय भारत।